मेट्रो में बैठ चुका हूँ, आधे घंटे से ऊपर हो गया बैठे हुए। काफ़ी दूर है यार, उसके बाद भी कैब लेनी पड़ेगी। 2 घंटे का डिस्टेंस है भाई। ऐसा कुछ सीन है बाहर, कितना प्यारा है, कितना सुंदर, साफ़ सुथरा लग रहा है भाई, कोई गंदगी नहीं है भाई हर जगह। अब तो दुबई से बाहर आ गया, शारजा की तरफ हूँ।